एक औरत ने एक आलिम से पूछा कि मैं अपने बच्चों के साथ ऐसा क्या करूं कि फजर के वक्त नमाज के लिए गहरी नींद के बावजूद भी मैं उन्हें उठा सकूं। तो आलिम ने कहा कि मुझे बताओ कि तुम उस वक्त क्या करोगे जब बच्चे गहरी नींद में सो रहे हों और घर में आग लग जाए। तो औरत ने जवाब दिया कि मैं उन्हें जगाऊंगी। तो आलिम ने पूछा कि अगर उनकी नींद गहरी हुई और वो ना उठे तो तब तुम क्या करोगी। तो औरत ने जवाब दिया कि मुझे अल्लाह की कसम, मैं उनको गर्दनों से पकड़कर घसीट कर घर से बाहर ले आऊंगी और उन्हें बचाऊंगी। तो तब आलिम ने उन्हें बहुत खूबसूरत जवाब दिया कि औरत, अगर तुम उन्हें दुनिया की आग से बचाने के लिए ये सब कर सकती हो तो जहन्नम की